कौवा और चिड़िया। एक जंगल में एक चिड़िया रहती थी। उसने एक पेड़ की डाल पर अपने लिए घर बनाया था। वो और उसके बच्चे उस घर में रहते थे। अचानक बारिश का मौसम आ गया और बहुत तेज बारिशें होने लगी। चिड़िया बेचारी कहीं बाहर नहीं निकल पा रही थी। एक दिन रात को बहुत तेज हवाएं चलने लगी, जिसकी वजह से चिड़िया का घर कहीं दूर जाकर गिर पड़ा। चिड़िया और उसके बच्चे बारिश में पूरी तरह से भीग चुके थे। बेचारी उस चिड़िया को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। फिर चिड़िया ने अपने बच्चों को लेकर पास ही रहने वाले एक कौवे के घर गई और उसके घर का दरवाज़ा खटखटाया। कौवा जी, क्या तुम्हारे घर में हमें थोड़ी देर की जगह मिलेगी? बारिश के कारण मेरा घर उड़ गया है। मेरे बच्चे बारिश में भीग रहे हैं। दरवाज़ा खोलो। तो मैं क्या करूँगा? बारिश के रुकने तक हम तुम्हारे घर में रुकेंगे। दरवाज़ा खोलो, मेरे बच्चे बहुत कांप रहे हैं। मेरे बच्चे भी अभी अभी सोए हैं। अगर मैं दरवाज़ा खोल दूँगा तो ठंडी हवा की वजह से वो जाग जाएंगे। मैं दरवाज़ा नहीं खोल सकता। इस तरह उस कौवे ने जवाब दिया और दरवाज़ा भी उसने नहीं खोला। बेचारी चिड़िया अपने बच्चों को लेकर वहाँ से चली गई। कुछ दिन गुजरने के बाद एक दिन चिड़िया के घर का दरवाज़ा किसी ने खटखटाया था। कौन है? चिड़िया, मैं कौवा हूँ। मेरा घर बारिश और हवा की वजह से टूट चुका है। मेरे बच्चे बारिश में भीग रहे हैं। दया करके दरवाज़ा खोलो। आज की रात हम तुम्हारे घर में रुकेंगे। ठीक है कौवा जी, आप अंदर आ जाओ। ये कहकर चिड़िया ने अपने घर का दरवाज़ा खोला और फिर कौवे ने अपने बच्चों को लेकर अपने पंखों में छुपाकर सुला दिया था। कुछ दिन पहले चिड़िया के साथ किए बर्ताव कौवे को याद आया और वो बहुत शर्मिंदा हो गया। मुझे माफ़ कर दो चिड़िया। इसी हालत में जब तुम मेरे पास आई थी तब मैंने तुम्हें मेरे घर में आने नहीं दिया और ना ही दरवाज़ा खोला था। लेकिन तुमने मेरे बच्चों को और मुझे अपने घर में जगह दी। तुम्हारा ये एहसान मैं अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं भूलूंगा। कोई बात नहीं कौवा जी, जब तक आप अपना घर नहीं बना लेते तब तक यहीं रुक जाओ, क्योंकि मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ कि ऐसी परिस्थिति में कैसा होता है। आप बिल्कुल चिंता मत करो। चिड़िया, तुम कितनी अच्छी हो। मैंने तुम्हारी कोई मदद नहीं की, लेकिन फिर भी तुमने मेरा पूरा साथ दिया। आज से मैं तुम्हारा अच्छा दोस्त बनकर रहूँगा और हर मुश्किल वक्त में तुम्हारा साथ दूंगा। इस तरह कौवा और चिड़िया एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बन गए। कौवे के चिड़िया को सहायता ना करने के बावजूद भी चिड़िया ने कौवे की पूरी मदद की, अपनी अच्छाई साबित कर ली। इसलिए बच्चों, हमारी मदद करने वाले की ही नहीं बल्कि हमारी मदद ना करने वाले की भी हमें मदद करनी चाहिए, तभी वो हमारा भी साथ देते हैं। आपको पता है, प्यार वो चीज़ है जो गुस्सा और नफ़रत को भी प्यार में बदल देती है। अगर हम किसी की मदद नहीं करेंगे तो हमारी भी कोई मदद नहीं करेगा। हर कोई चिड़िया के जैसा अच्छे मन वाला तो नहीं होता।